वो है प्रकृति की अहमियत। हम दुनिया के हर जगह रहते हैं, हमें वो शांति, हमें वो चीज़ नहीं मिलती है, लेकिन जब हम प्रकृति के पास आते हैं, जब हम नेचर के पास आते हैं, तो वही वास्तव में सुंदरता होती है, वही वास्तव में खूबसूरती होती है और वहीं पर हमें शांति मिलती है।